अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत होंगे। यार जैसा कि आज मैं मौजूद हूँ, आपको बल्कि एक छोटी सी पहले बात बताता हूँ कि यार ना आज मैं किसी डेरे पे मौजूद नहीं हूँ, ठीक है, किसी फार्म वगैरह पे, किसी मंडी पे नहीं, बल्कि मैं अपने ही गांव में मौजूद हूँ। और यहाँ पे दरिया के किनारे एक भाई साहब हैं जो मैं यहाँ से गुजरा था। और ये मतलब ना बेसिकली इनका मतलब बहुत पुराना ये काम है, ठीक है, क्योंकि ये जब हम छोटे स्कूलों में जाते थे तब ये अपना ये माशाल्लाह काम कर रहे हो, अभी तक इन्होंने माशाल्लाह इतना बड़े इस काम को संभाला हुए। और आज हमारे साथ जामिन भाई मौजूद है। आइए इनके ज़बानी जानते हैं किस तरह उन्होंने ये काम शुरू किया, और अगर नौजवान नस्ल जो वीडियो देख रही है वो किस तरह शुरू करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने कोई इनको मतलब घर में नहीं डाला है, यहाँ पे ये नेचुरल चराई इनको करा रहे हैं, ठीक है, और चराई से इन्होंने माशाल्लाह जानवर पाले हुए हैं। तो आइए इनसे मुकम्मल तफसील के साथ जानते हैं। अगर आप में से कोई भाई है जो इस तरह का शौक रखता है, कोई काम करना चाहता है, तो वो किस तरह शुरू कर सकता है। जामन भाई असल हाल इत्थे मौजूद होंगे, असी वीडियो पंजाबी ते बड़ा यानी आसानी वास्ते। जामन भाई सब तो पहले दसो कि तुसी काम कितने अरसे तो कर रहे हो। तकरीबन सन 2005 से काम कर रहे हो। हम माल रखते भी हैं, बेचते भी हैं। अच्छा। ले तुसा ने हिसाब नाल अगर कोई बंदा इस टाइम तो क्या तुसा कोल बकरियां भी मौजूद होन, दुंबे भी मौजूद होन, उस तो अलावा कोल गाय भी होन, ते तुसा वास्ते इस टाइम अच्छा कारोबार केड़ा, मिसाल तुसी आनो यार ही मतलब कदे कोई बंदा ज्यादा मेहनत नहीं करना चाहना ते थोड़ा बहुत अगर काम शुरू करे ते केड़ा मशवरा देनो, केड़ी शायद काम शुरू करे। बस जो अ, बकरी रख सकने, भेड़ रख सकने, गाय रख सकने। अच्छा। ये काम ठीक है अच्छा। माशाल्लाह। इसमें गाय में दूध शूध भी निकालना, अच्छा। ये भी ठीक है। हाँ हाँ हाँ। जामन भाई तुसी दसोगे तुसा कोल इस टाइम माशाल्लाह गायें भी मौजूद होन, बकरियां भी होन, दुंबे भी होन, तुसा ने हिसाब नाल अच्छा कारोबार केड़ा, मिसाल तुसी आनो यार इस मेहनत भी घट है, पैसा भी आए वे, तू केड़ा काम है। पेड़ ठीक है, पेड़। पेड़ ना काम, दुंबे ना हाँ। काम। इस केड़ी मतलब केड़ी खास गल है इस आम जानवर नस्बत। ये साल बाद बच्चा देनी है। अच्छा। फिर बकरी का बच्चा तकरीबन साल बाद 35-40 हज़ार ना होना है। अच्छा। ते भेड़ ने बच्चा 4-5 महीने बाद 40 हज़ार ना हो जाना। मतलब बकरी का बच्चा साल बाद 40-50 हज़ार ना सेल होने, और जो भेड़ है उसने तकरीबन 6 महीने बाद, 5 महीने बाद तकरीबन 40-50 हज़ार होने। हाँ हाँ। जी। ते तुसा ने हिसाब नाल मतलब कितने कम से कम बंदा एक नवा बंदा को काम शुरू करे ते कितने पेड़ा तो काम शुरू करके ने। ऐसा तकरीबन 7-8 पेड़ा तो काम शुरू भी थे। अच्छा। 7-8, क्योंकि तुसा मैं देखा कि हर 5-6 महीने बाद कोई पुराना माल सेल कर जो नवा माल सी कहना है, ज्यादातर सा जी नहीं यही जी होना है। जी जी। तो इस की नाम है ज्यादातर जेडे काम शुरू करो दुंबे तो काम शुरू करो या पेड़ा तो शुरू करो, ज्यादा मतलब नर महंगा बिकना है या मादा मादी महंगा बिकना है। नार तो महंगा बिकना है, बल्कि नस्ल जेड़ी है ना पेड़ नहीं होनी है। अच्छा, नस्ल पेड़ नहीं होनी है। ये। मतलब कोई बंदा अगर कारोबार बढ़ाना चाहना तो वो पेड़ा तो काम शुरू करे, हाँ। तो वक्ती तौर से मतलब आना मैं खरीद के 5-6 महीने बाद रखे वे जाऊँ तू बेशक दुंबे ना पे काम करे। बिल्कुल। तो ये तुसा कोल क्यों कुर्बानी तो अलावा भी तुसी कसाईयां वगैरह सेल करनो या तुसा कोल केड़े बंदे ये जानवर खरीदने न? ਅਸੀਂ ਮੰਡੀ 'ਚ ਲੈ ਜਾਣੇ, ਵੇਚ ਛੋੜਨੇ ਆ। अच्छा मंडी दे खरीदने हो। ਜੀ। ठीक हो गया। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਜਿਹੜੀ ਵੇਖਣੀ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ करे नहीं करे, ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਿਤਨੀ ਉਸਾ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਅਗਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਮੈਸੇਜ ਕੋਈ छोड़ना चाहते वीडियो ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਬੰਦੇ ਦਿਲ ਨੇ ख्वाहिश है कोई कर सकने करे। अच्छा। हाँ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ मतलब कि नाम है और ना ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਖਿਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, मतलब एक तो ਤੁਸੀਂ ਚਰਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਖਿਲਾਣੇ ਹੋ। वंडा डालने हैं। वंडा पाने हो हाँ ਤੇ जी। और ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਚਾਰਾ वगैरह। चारा ज्वार घास। अच्छा। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। सोना छोटा जा इंटरव्यू हो गया, मैं वैसे भी गुजर रहा तो मैं कहा चलो जी जामन पे इंटरव्यू करने माशाल्लाह तुसा ने दे, क्योंकि काफ़ी टाइम तुम काम कर रहे हो, ठीक है, तो बहुत जी जी। शुक्रिया तुसा माशाल्लाह इतना वीडियो साथ देता वे। मजीद किसी भाई को जानना वे वो कोई मसला नहीं। बहुत शुक्रिया जी सोना। वीडियो वेखने वाला ने भी ते जामन भाई तुसा ने भी बहुत शुक्रिया। मिलता किसी अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़। ठीक है।